भाई मैं अपने बेटे के साथ आया था पार्क में अभी, और अजीब सी आवाज़ आ रही थी। बोला भाई चुड़ैल उड़ैल आ गई क्या यहाँ पे पार्क में। तो देखो यहाँ पे एक अंकल जी मिले, खतरनाक योगा कर रहे हैं और खतरनाक आवाज़ निकाल रहे हैं अभी। आ रही है आवाज़ आप लोगों को? ये निकला सुंदर।